यहाँ पे हम सबसे पहले मैजिक रिंग बनाएंगे इस तरह फिर चेन लेंगे एक दो और ती, तीन चेन और फिर इसी रिंग के अंदर डबल चेन बनाएंगे एक दो इसी तरह यहाँ पे सोलह डबल चेन यहाँ पे ये देख मैंने सोलह डबल चेन कंप्लीट कर लिया है इसको इस तरह खींचेंगे और ये जो थ्री चेन है इसके अंदर स्लिप स्टिच करेंगे फिर एक दो और तीन तीन चेन और इसी सेम स्टिच के अंदर एक डबल चेन इस तरह फिर एक और दो दो चेन यहाँ से एक को स्किप करेंगे और नेक्स्ट के अंदर एक डबल चेन और इसी स्टिच के अंदर दूसरी डबल चेन फिर एक और दो दो चेन एक को स्किप करेंगे और नेक्स्ट के अंदर दो डबल चेन एक और ये दो दो डबल चेन फिर एक और दो इसी तरह इसको एंड तक कंप्लीट करें यहाँ पे मैंने इसको कंप्लीट कर लिया अब इसके अंदर स्लिप स्टिच करेंगे फिर चेन बनाएंगे एक दो और तीन तीन चेन और इसके ऊपर डबल चेन फिर चेन लेंगे एक दो तीन और ये चार चार चैन और फिर इसके अंदर एक और ये दो फिर चार चैन एक दो तीन और ये चार इसी तरह इसको कंप्लीट कर लें यहाँ पे चेन बनाएंगे एक दो और तीन तीन चेन और इसी के साथ एक डबल चेन बनाएंगे ये देखिए इस तरह एक डबल चेन फिर चेन लेंगे एक और दो दो चेन और फिर इसी के अंदर दो डबल चेन बनाएंगे एक डबल चेन और ये दूसरी डबल चेन देखिए इस तरह फिर एक और दो दो चेन लेंगे और यहाँ पे दो डबल चेन बनाएंगे एक और ये दो दो डबल चेन फिर दो चेन एक और दो दो चेन और इसी के अंदर फिर दो डबल चेन एक और ये दो दो डबल चेन फिर इसी तरह दो चेन और इसको इस तरह हम एंड तक कंप्लीट करेंगे यहाँ पे ये देखिए मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है। अब इसके अंदर स्लिप स्टिच करेंगे फिर चेन लेंगे एक दो और तीन तीन चेन और इसके ऊपर फिर एक डबल चेन फिर यहाँ पे इसके अंदर एक डबल चेन बनाएंगे इस तरह ये तीन डबल चेन हो जाएंगी फिर एक और दो दो चेन और यहाँ पे एक डबल चेन ये देखें एक डबल चेन और इसके ऊपर फिर दूसरी डबल चेन और यहाँ पे भी तीसरी डबल चेन इस तरह ये तीन डबल चेन हो जाएंगी फिर चेन लेंगे एक और दो दो चेन के बाद इसी तरह इसके ऊपर बनाएंगे एक डबल चेन और इसके ऊपर ये दूसरी डबल चेन और फिर यहाँ पे ये तीसरी डबल चेन इसी तरह इसको बनाएंगे दो चेन यहाँ पे ये देखिए मैंने ये राउंड कंप्लीट कर लिया अब इसके अंदर उसी तरह सेम स्लिप स्टिच करेंगे फिर तीन चेन लेंगे एक दो और तीन तीन चेन और इसके ऊपर एक डबल चेन इसी तरह यहाँ पे भी ये देखें इस तरह ये तीन डबल चेन हो गई और एक इसके अंदर ये चार डबल चेन फिर दो चेन लेंगे ये देखिए इस तरह फिर इसके अंदर एक डबल चेन और इसके ऊपर ये दूसरी डबल चेन और ये तीसरी डबल चेन इसी तरह ये चौथी डबल चेन ये चार डबल चेन हो गई ये देखें इस तरह फिर दो चेन लेंगे एक और दो दो चेन और इसी तरह इसके ऊपर बनाएंगे ये देखें इसी तरह इस राउंड को एंड तक कंप्लीट करें यहाँ पे दो डबल चेन थी यहाँ पे तीन और इस जगह पे चार फिर यहाँ पे नेक्स्ट राउंड ने में पाँच और फिर छः दो राउंड और बनाएंगे मैं आपको बना के दिखाती हूँ यहाँ पे ये यह देखें मैंने इस तरह से कंप्लीट कर लिया है यहाँ पे दो डबल चेन थी फिर तीन डबल चेन यहाँ पे चार डबल चेन फिर ये पाँच डबल चेन और यहाँ पे ये छः डबल चेन है देखिए इस तरह अब हम नेक्स्ट राउंड स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे हम इस फर्स्ट को स्किप करेंगे और इस जगह पे सिंगल चेन बनाएंगे फिर एक और दो दो चेन, दो चेन के बाद इसके अंदर डबल चेन देखें फाइव यहाँ पे हो गई हैं और एक यहाँ पे इस तरह ये टोटल ये दो चेन भी और ये सिक्स डबल चेन एक दो तीन चार पाँच और फिर एक और दो दो चेन दो चेन के बाद यहाँ पे डबल चेन सिक्स डबल चेन अभी यहाँ पे ये जो चेन थी यहाँ पे हमने सारी दो दो चेन ली हैं इस जगह पे अब हम एक दो और तीन तीन चेन लेंगे फर्स्ट को स्किप करेंगे और सेकंड के ऊपर डबल चेन बनाएंगे फाइव डबल चेन और इसके अंदर सिक्स टू चेन फिर यहाँ पे डबल चेन लास्ट वाली को स्किप करेंगे फिर तीन चेन एक दो और तीन तीन चेन स्किप फर्स्ट और सेकंड के ऊपर डबल चेन इसी तरह इस राउंड को इधर तक कंप्लीट करेंगे ये दे देखिए मैंने इस तरह इसको कंप्लीट कर लिया है अभी यहाँ पे हम इसको स्लिप स्टिच करेंगे एक दो इस फर्स्ट को स्किप करेंगे और सेकंड के ऊपर यहाँ पे थर्ड के ऊपर सॉरी सिंगल चेन बनाएंगे फिर एक और दो, दो चेन फिर यहाँ पे एक दो तीन और ये चार चौथी इसके अंदर देखिए चार एक दो तीन चार डबल चेन और ये दो चेन, ये मिलके पांच डबल चेन हो गई फिर इसी तरह एक और दो दो चेन, दो चेन के बाद इसी के अंदर एक डबल चेन दूसरी तीसरी, चौथी डबल चेन और ये पांच फाइव डबल चेन यहाँ पे फिर हम चेन लेंगे एक और ये दो दो चेन दो चेन के बाद इसके ऊपर ऐसे एक दो और ये तीन तीन डबल चेन एक साथ निकालेंगे इस तरह फिर एक और दो दो चेन यहाँ से एक और दो दो को स्किप करेंगे और थर्ड के ऊपर डबल चेन बनाएंगे पे भी फाइव डबल चेन होंगे एक और दो दो चेन यह तक बना ले एक दो और ये तीन तीन डबल चेन को एक साथ निकालेंगे और फिर चेन लेंगे एक और दो दो चेन उसी तरह सेम यहाँ से दो को स्किप करेंगे और तीसरे के ऊपर डबल चेन इसी तरह इस राउंड को यहाँ तक कंप्लीट कर लें यहाँ पे देखिए मैंने ये राउंड कंप्लीट कर लिया है अब नेक्स्ट राउंड में हम इसके अंदर स्लिप स्टिच करेंगे ए दो दो स्लिप स्टिच और तीसरे के ऊपर एक सिंगल चेन फिर एक और दो दो चेन दो चेन के बाद यहाँ पे एक डबल चेन दूसरी डबल चेन और इसके अंदर ये तीसरी डबल चेन ये दो चेन और ये फोर डबल चेन बन गई हैं फिर एक और दो दो चेन दो चेन के बाद इसके अंदर एक डबल चेन फिर यहाँ पे दो तीन और ये चार चार डबल चेन फिर एक दो और तीन तीन चेन तीन चेन के बाद इसके अंदर एक दो और ये तीन तीन डबल चेन एक साथ फिर एक दो और तीन तीन चेन, फिर यहाँ पे एक दो और ये तीन तीन डबल चेन फिर एक साथ फिर एक दो और तीन तीन चेन यहाँ से दो को स्किप करेंगे और तीसरे के ऊपर एक डबल चेन दूसरी डबल चेन और ये तीसरी डबल चेन तीन डबल चेन और इसके अंदर ये चौथी डबल चेन फिर एक और दो दो चेन और इसके अंदर एक डबल चेन और फिर यहाँ पे इसी तरह यहाँ पे फोर डबल चेन बनाए अब नेक्स्ट भी इसी तरह बनाएंगे एक दो और तीन तीन चेन तीन चेन के बाद इसके अंदर तीन डबल चेन एक साथ एक दो और तीन तीन चेन तीन चेन के बाद एक दो और ये तीन तीन डबल चेन फिर एक दो और तीन दो को स्किप करेंगे ये देखें इस तरह ये बनाया है इसी तरह इसको एंड तक कंप्लीट कर लें और उसके बाद देखें यहाँ पे चार डबल चेन थी फिर नेक्स्ट के अंदर तीन डबल चेन होगी दो को स्किप करेंगे एक दो और तीन यहाँ पर बनाएंगे फिर उससे नेक्स्ट राउंड के अंदर दो डबल चेन इसी तरह इसको कम्प्लीट करके आपको दिखाती हूँ देखें यहाँ पे मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है ये देखें इस तरह यहाँ से हमने दो दो को स्किप करते गए हैं तो इस तरह ये बना है अब हम नेक्स्ट बनाएंगे इसके अंदर स्लिप स्टिच करेंगे एक दो और ये यहाँ पे एक सिंगल चेन दो स्लिप स्टिच एक सिंगल चेन फिर एक दो दो चेन और इसी के अंदर अब हम दो डबल चेन एक साथ में आएंगे देखिए इस तरह फिर एक दो और तीन तीन चेन इसके अंदर फिर तीन डबल चेन एक साथ फिर एक दो और तीन तीन चेन तीन चेन के बाद इसी के अंदर तीन डबल चेन एक साथ फिर एक दो और तीन देख इसी तरह इसको यहाँ तक बना लें देखिए यहाँ पे मैंने इस तरह इसको बनाया है अब एक दो और तीन तीन चेन लेंगे और इसके अंदर भी इसी तरह बनाएंगे एक दो और ये तीन फिर एक दो और तीन इस तरह इसके ऊपर भी इस तरह बनाएं उसको कंप्लीट कर लें यहाँ पे ये देखिए मैंने इस तरह इसको कंप्लीट कर लिया है अब इसके ऊपर ब्राउन कलर का धागा यूज़ करेंगे चेन तीन चेन के बाद इसी के साथ एक डबल चेन तीन और ये एक चार चार डबल ये फोर डबल चेन और अब इसके ऊपर ये फाइव डबल चेन फिर एक दो तीन और ये चार चार डबल चेन और फिर इसके ऊपर देखें इस तरह इसी तरह इसको बनाते हुए तक कंप्लीट कर लेंगे यहाँ पे ये राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया है अब चेन बनाएंगे एक दो तीन चार और पाँच पाँच चेन दो को स्किप करेंगे और तीसरी के ऊपर डबल चेन बनाएंगे एक दो और ये तीन तीन डबल चेन फिर यहाँ से एक दो तीन तीन को स्किप करेंगे और चौथे के ऊपर एक डबल चेन बनाएंगे इस तरह फिर एक और दो दो चेन और इसी के ऊपर एक दो और और ये ये तीन। ये तीन, तीन डबल चेन और ये दो चेन चार डबल चेन होंगे फिर यहां से एक दो तीन तीन को स्किप करेंगे और चौथे के ऊपर डबल चेन बनाएंगे फिर एक और दो दो चेन फिर एक डबल चेन दूसरी डबल चेन और सेम इसी तरह ये तीसरी डबल चेन फिर एक दो तीन तीन को स्किप करेंगे और चौथे के ऊपर डबल चेन बनाएंगे सेम इसी तरह ये पैटर्न रिपीट होता रहेगा और इसको एंड तक बनाएगा